कोरोना के लिए रामबाण या किसी भी तरह की सांस की परेशानी के लिए बुखार, खांसी इत्यादि में इस तरह से ढक ले, मुंह से भाप को ले, नाकों से निकाल ले, मुंह से भाप को ले, थोड़ी देर रोको, नाकों से निकाल दे। कभी नाक से ले, रोकें, मुंह से निकाल दें। इस तरह से छाती और गर्दन की भी सगाई होगी। पूरा हाथ को ढक के रखें। इसमें नीम और अदरक को कूच के डाल के पानी में ऐसा उबालें, जितनी देर उबालें बर्तन ढका रहे, बड़ा मंगल होगा, बड़ा कल्याण होगा।